हेलो एवरीवन, दिस इज़ लोडेड मिक्की। और आज आकाश और मैं वीडियो बना रहे हैं जो कि एक बहुत ही सरप्राइज़ वीडियो है। हमने नया सोबो का टैंक लेके आए हैं, एक्वेरियम जिसको कहते हैं। पहले हम आकाश को बोलते हैं, कैसे हैं आकाश? आकाश कैसे हैं आप? बहुत बढ़िया है हम। कैसा लग रहा है आपको सोबो का टैंक? बहुत अच्छा है। बहुत ही सरप्राइज़ था हमारे लिए ये टैंक। और कैसा लगा आकाश आपको सरप्राइज़ मेरा? बहुत अच्छा। सही लगा हाँ आपको? मैंने जी। अच्छा गिफ्ट दिया है। हाँ जी। ठीक है। तो हमारे पास बेसिकली ये देखो, ये तीन पैरट, मछली। ये चारों पैरट फिश है इसके अंदर छुपी हुई हैं चारों की चारों, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे। ये चारों चारों छुपी हुई हैं और ये मजे करती रहती हैं और अभी रेस्ट कर रही हैं। और बाकी ये भी हैं यहाँ पे। ये वाइट वाली है, तो इनका जो नाम रखा है मैंने टिंकू मिंकू रिंकू चिंकू रखा है। और जो ये वाइट वाली हैं, एक और ये दो, ये शीला और मुन्नी है हमारी। हाँ जी। और ये बोकड़ है चारों चारों। के चारों। ये चारों सबसे बड़े बोकड़ हैं। इनको जब खाना लो तो तब खा लेते हैं, खाने में कोई पंगा नहीं है। और एक वो लास्ट में जब देख रहे हो वो है शार्क। शार्क, वाइट शार्क। वाइट शार्क। तो ठीक है, हमारा टैंक अच्छा लग रहा है। ये हीटर है टैंक के लिए, और ये ऑक्सीजन वाला है। ये फिल्टर जो कहते हैं, ये हमने पत्थर लगवाए हैं इसमें। ये जितने भी नेचुरल पत्थर हैं ये, तो बहुत ही बढ़िया है। और आकाश आपको क्या कहना है, कैसा लगा आपको ये? बहुत अच्छा। बहुत बढ़िया लगा। बहुत अच्छा है ये तो आपको देख। फिश अच्छी लगती हैं? हाँ जी। तो हमने कुछ केमिकल्स भी लिए हैं अपने फिश के लिए, जो कि ये है एंटी क्लोरीन, रेडाल्स की एंटी क्लोरीन, और एंटी ईचिंग, ये एंटी ईचिंग। तो बेसिकली केमिकल्स हैं फ़िश के, जैसे फ़िश अच्छी रहे हमारी। और इनका खाना है ये, वाओ, टेट्रा बिट्स कंप्लीट। तो ये टेट्रा बिट्स का खाना है। आकाश, आपने इनका खाना खा के देखा था, कैसा लगा वो खाना इनका? बहुत बढ़िया टेस्टी। टेस्टी था। आकाश ने खाना भी खा रखा है इनका। तो आकाश ने ड्राइड फिश खाई है, मतलब सीधी सीधी बात ये है। तो आकाश क्या बोलते, थोड़ा डालनी चाहिए इनको? हाँ जी। तो एक बार आप चाहते हो कि एक बार डालें आप? हाँ जी। ठीक है, इसमें से ये इधर इधर करोगे क्या कैमरा? तो एक चुटकी ले लीजिए इसमें से आप, और हर जगह फैलाएंगे। तो आकाश ने खिड़की खोल दी है। और जैसा मैंने कहा था कि ये भुक्कड़ हैं चारों के चारों, और इन्हें खाना शुरू कर दिया है। और विद इन 3 या 4 सेकंड में ही पूरा इन्हें ख़त्म कर दिया है, जो कि बहुत ही खतरनाक है, भुक्कड़ है ये। और जैसा कि आप लोगों ने देखा, ये हमारा सोबो टैंक है। शाम को हम इनका फिर खाना डालेंगे, तो आप लोगों को फिर दिखाएंगे कैसा लगा। तो ये हाथों की वजह से भी आती हैं ऐसे, अगर हम करेंगे तो। नीचे देखिए, नीचे भी वो तीन हुई है। 4 है नीचे, नीचे ये 4 हैं। ये पैरेट फिश है। ये दोनों रशियन कुछ है, रशियन वाइट फिश है। ये मंगोलियन फिश बोलते हैं इन चारों को। तो अगर आपको देखना है, आप ऐसे भी देख सकते हैं। तो बहुत ही मज़ेदार है हमारा फ़िश टैंक नया। तो आकाश, आप क्या कहना चाहेंगे इस फ़िश टैंक के बारे में? ये बहुत ही अच्छा है। अब भी बस और भी फिश थोड़ी डालेंगे हम। गोल्डन फिश। ओके। फिर आपको फिश से वीडियो बना के दिखाएंगे। और क्या कहना चाहेंगे? और बहुत बढ़िया है। बहुत बढ़िया है। हाँ जी। और कुछ कहेंगे इनके बारे में, फ़िश के बारे में? आपको कौन सी फेवरेट लगती है फ़िश? पैरेट फिश अच्छी है, शार्क अच्छी है, कौन सी वाली पैरेट फिश आकाश? ऑरेंज वाली। कौन सी वाली दिखाइए, कौन सी वाली? ये वाली। ये वाली जो अंदर छुपी हुई है। तो जो आपको छुपे हुए लोग बहुत पसंद है, हाँ, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। चारों की चार बैठी हुई है। चारों की चारों छुपी हुई फिश है ये। ये बहुत ही अच्छी है।
सबको फोटो खिंचवानी है अपनी, अलग अलग लड़कियां अपनी पोज दे रही हैं। ओह क्या बात है, ओह क्या पोज दे रही हैं, देखो देखो। ये किसी कर रही हैं आपको, लो किसी ले लो, ये एक और किसी, ये एक और किसी, और ये वाइट वाली भी खेल रही है। ये देखो वाइट वाली को देखो। तो बहुत ही बढ़िया पूल है हमारा, एक्वेरियम जो कहते हैं, और अभी हम और भी फिश डालेंगे इसमें, तो बहुत ही बढ़िया है। ओके, अगर आप लोगों को और वीडियोस चाहिए एक्वेरियम की, तो आप लोग प्लीज़ हिट लाइक करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे मेरा चैनल, शेयर करेंगे मेरी वीडियोस, और जितना आप लोग इसको लाइक करोगे, ये पैरेट फिश बाहर आ गई है, जितना भी आप मुझे लाइक करोगे मैं उतनी और वीडियो बनाऊंगा। और आप कमेंट में भी लिख सकते हैं अगर कुछ लिखना चाहें तो, कोई कमेंट करना चाहते हो इसके बारे में तो आप बता सकते हैं। बाय।